भारी बरसात से जूझ रही है सपनों की महानगरी मुंबई। अरे क्या यार, फिर बारिश बंद हो गई। क्या चिट्ठिया है ये, मेरे को नहीं करने का। भारी बारिश से जूझ रही है सपनों की महानगरी मुंबई। थैंक यू। स्कूल कॉलेजेस बंद कर दिए गए हैं और ये खबर सुनते ही हम जैसे हरामी बच्चे खुशी से पागल हो गए हैं। फ्री के स्विमिंग पूल में नहाते हुए नंगे बच्चे बारिश का असली मजा उठा रहे हैं। आइए उनसे बात करते हैं। ओए, अबे कहाँ जा रहा है? ओए, अरे मेरे पैसे दे दे। अरे पैसे ले गया यार। मुंबई की बारिश की कहर से सदी के महानायक अमिताभ बच्चन भी नहीं बच सके। उनके घर पे भी पानी भर चुका है और अभी अभी मिले सूत्रों के अनुसार वो खुद बाल्टी और सुपरी से अपने घर का पानी बाहर निकाल रहे हैं। हालात इतने बिगड़ गए हैं कि सड़कों पे डड्डू और टिकटॉक वीडियो बनाने वालों के अलावा कोई नजर नहीं आ रहा है। मैं हार्दिक अचकिया क्या अपने कैमरामैन हाँ पापा अचकर क्या के साथ लोखंडवाला मुंबई से। ये वाला हो गया। कैमरा घुमा। हाँ दोस्तों, अब हम आ पहुंचे हैं माहिम में, जहाँ पे आज ब्लू नहीं है पानी पानी। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करिए। कमेंट्स में लिखिए आपको ये वीडियो कैसा लगा। थैंक यू।